Hello kids, welcome to my channel Smart Study. How are you all kids? I hope all are good. Okay, so kids, we have done all the vowel sheets. So now we are doing a very interesting topic which is known as words by adding. ओके ये बहुत इंटरेस्टिंग है, डोंट मिस इट. ठीक है. ओके बच्चों, वर्ड्स बाय एडिंग टू वर्ड्स ये हैं, उनको ऐड करके वन न्यू वर्ड बनाना है. ओके साउंड के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगी कैसे कैसे आपने करना है. वेरी इजी वे, बहुत इंटरेस्टिंग है, आपको बड़ी जल्दी से समझ आ जाएगा. ठीक है. सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगी, जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ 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 सब्सक्राइब माई चैनल, like my videos and maximum sharing of my video. Thank you so much. So let's start my video. मैं इसलिए रिक्वेस्ट करती हूँ, यू नो दिस इज़ मेरा जो चैनल है वो न्यू है. ओके तो मैं चाहती हूँ कि मैं थोड़ा सा लाइव भी करूँ. लाइव करने के लिए मुझे और भी सब्सक्राइबर चाहिए, तो लाइव इसके बिना नहीं हो सकता. सो प्लीज़ मैं मोर एंड मोर ऐड इन माई चैनल. ओके मोर सब्सक्राइबर ऐड हो, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ. सो थैंक यू. सो लेट्स स्टार्ट. सो फर्स्ट इज किड्स लाइक दिस. ठीक है. लेट्स मेक न्यू वर्ड बाय एडिंग द डिफरेंट साउंड्स ऑफ वर्ड्स. सो पी को क्या कौन सा साउंड बोलते हैं? प एन क्या बन गया बच्चों? पेन. PEN पेन बन गया. PEN इसी से पेन बोलते हैं. हम बोलने में साउंड कौन सा लगाएंगे? एन पेन, एन मैन, एड बेड, एड रेड, एन. अब ए वाला साउंड आ गया. ठीक है. ये ई वॉवल था, ये ए आएगा. एन एन पैन, एन वैन, एम जैम, Y am van. Okay, so this is all about the pen, bed, men, red. तो हम बोलने में बोलते हैं पेन, बेड, रेड. तो फिर हम ये वाला एन है उसको इन नहीं बोलेंगे, एन बोलेंगे. एन पेन, एन मैन, एड बेड, एड रेड. तो ऐसे ही सिमिलरली इसको बोलेंगे पैन. इसका लॉन्ग साउंड होता है ए का. तो ऐसे ही एन पैन, एन वैन, एन मैन, एम जैम, एग बैग, एग टैग. कितने सारे वर्ड्स हैं ए वाले. ओके सिमिलरली सारे ऐसे बनेंगे. तो मैं आपको ऐसे ऐसे एक वर्कशीट्स दूंगी जिसमें सारे वर्ड्स होंगे, तो आपको इजीली रिकॉग्नाइज हो जाएगा फिर ए साउंड वाले. सो आपको ये आई होप समझ आ गया हो. ठीक है. सो इसमें तो फिर हम ये थे ई वाले, ये थे ए वाले, हमने मिक्स करने हैं आज. ओके किड्स. अब आएंगे ओ वाले. ओके किड्स. सो अब ओ वाला साउंड कैसा आएगा? ट ओप टॉप, म ओप मोप, क ओड कोड. सी को क बोलते हैं, क साउंड होता है इसका. ठीक है. नोट डाउन. क होता है. र ओड रोड. तो ये ओ वाले हैं, जैसे टॉप, मोप, कोड एंड रोड. ओके. अब आई वाले आएंगे. ब इब बिब, न इब निब, प इन पिन, ब इन बिन. लुक एट द पिक्चर्स. ठीक है. ऐसे आप देख सकते हो. ये किसकी पिक्चर है बच्चों? टॉप, मोप, ये जो डस्टिंग करने वाला होता है, कॉड, फिश, रॉड, स्टिक, बिब जो किड्स को, हम छोटे बच्चों को टाई करते हैं ना, कुछ उनके कपड़े जो है गंदे ना हो, क्लोथ्स उनके डर्टी ना हो, तो इसलिए ये इसे बिब बोलते हैं. न इब निब, दिस इज़ अ पेन निब. पिन. ओके. बिन होता है डस्टबिन. ठीक है. जिसमें हम वेस्ट मटेरियल थ्रो करते हैं. ओके किड्स. सो दिस इज ऑल अबाउट द ए ई ओ एंड आई. ओके. सो नेक्स्ट इज प्रैक्टिस टाइम. सो इसमें आपको मिक्स मिलेंगे. ओके किड्स. इसमें आपके क्या करना है कि रिकॉग्नाइज द पिक्चर्स एंड मेक द वर्ड्स बाय पेस्टिंग द करेक्ट फोनिक लेटर स्टिकर. सो हियर इज दिस इज अ पिक्चर ऑफ कब.
ब्लैंक, ये सर्कल ब्लैंक दिया हुआ है, प्लस अब ये यू वाला साउंड है, तो इस पे क्या आएगा क। तो पिक्चर से पता चल रहा है ये कब है, क अब कब। ये क्या है बिन, तो ब इन बिन। जो मैंने ग्रीन से लिखा है दिस इज योर ब्लैंक, यू हैव टू पुट द राइट वर्ड, जो भी है, जो भी सही वर्ड है वो इस पर आपने लिखना है बना के। ओके बच्चों, पिक्चर के अकॉर्डिंग लिखना है, ठीक है। पिक्चर अगर ना पिक्चर हो तो फिर जो मर्जी लिख सकते हो, जैसे इन है, यहाँ पे अगर पिक्चर बिन की ना हो, कोई पिक्चर ना हो, तो पिन बना सकते हो। ओके, पिन बना सकते हो। ओके, और रिन बना सकते हो, और क्या टिन बना सकते हो। ओके, ऐसे आप बहुत सारे इन वाले वर्ड्स बना सकते हो, ठीक है। मैं आपको वर्ड्स बनाने भी वो भी वर्कशीट बना के दूंगी। तो अब वाले में कब, तो अब आ गई दिस इज़ अ पिक्चर ऑफ बग, ठीक है। तो क्या आएगा ब अग बग। ये क्या बना हुआ है डन, ड एन डन। ये बनी हुई है बेड, ब एड बेड, न इब निब, न इब निब। सो साउंड के साथ आप करोगे तो जल्दी वर्ड्स बनाएंगे, अगर साउंड के साथ नहीं करोगे तो आपको इजीली वर्ड्स बनाने नहीं आएंगे। ओके, आपको पता होना चाहिए कि सी का साउंड क होता है, बी का साउंड ब होता है, ठीक है, एन का साउंड न होता है, डी का साउंड ड होता है। जब साउंड्स आपको रिकॉग्नाइज हो गए तो फटाफट से वर्ड्स अपने को लिखने स्टार्ट कर देने हैं। ओके किड्स, सो नेक्स्ट इज प्रैक्टिस टाइम। सो हेयर आपको पिक्चर दी है लाइक रोड। ओके, ROAD रोड, तो आपने इसमें ब्लैंक फिल करना है। रेन, दिस इज अ पिक्चर ऑफ रेन, RAIN रेन। दिस इज अ पिक्चर ऑफ क्रो, CROW क्रो। एंड दिस इज अ पिक्चर ऑफ टाई, TIE टाई। दिस इज अ पिक्चर ऑफ PEAP। दिस इज अ पिक्चर ऑफ SEAC, ठीक है। दिस इज अ पिक्चर ऑफ पाए, PIE पाए। दिस इज अ पिक्चर ऑफ स्नो। ये सारे मिक्स हैं साउंड्स, वॉवल्स मिक्स है, AEIOU मिक्स करोगे तो इजीली आपको आ जाएगा सारा, ठीक है। पहले मैंने सिमिलर तभी कराए हैं कि ए के सारे करा दिए, दो ई के सारे, फिर आई के, ओ के, यू के, फिर मैंने उसके लॉन्ग साउंड सारे करवा दिए, ठीक है। एक रहता है हमारा लॉन्ग साउंड यू वाला, वो भी मैं अपलोड कर दूंगी आपको, वो बनाई हुई है वीडियो मैंने। सो आपके सारे हो जाएंगे, तो फिर ये वाली शीट करना तो समझ आएगा ज़्यादा। नेक्स्ट इज snow, this is a picture of snow, SNOW snow. This is a picture of goat, GOAT goat, with the spellings correct होने चाहिए बच्चों आपके, ये आपको ऐसे ही आएंगे। पिक्चर नेम्स आ सकते हैं आपको, फिलिप्स आ सकती हैं आपको, कंप्लीट द सेंटेंस आ सकता है आपको, ओके, मिसिंग लेटर्स आ सकते हैं आपको, ऐसे करके वर्कशीट्स बन सकती हैं। नेक्स्ट इज दिस इज अ पिक्चर ऑफ केक, CAKE केक। And next is this is a picture of home, HOME home. This is a picture of nose, NOSE nose. This is a picture of tune, ये आपका साउंड है ना, सारे जो सारे गामा पा वो वाले साउंड्स, TUENE tune. This is a picture of kite, KIT kite. This is a picture of scene क्यों है, इसमें सारा सीन बताया हुआ है, ठीक है। बेबी है, मदर है, फादर है, किड्स है, सारा SCENE सीन, ठीक है। अगर आपको ऐसी कोई पिक्चर आ जाए तो आपने नीचे राइट डाउन करना है सीन। ओके, ऐसी पिक्चर आ जाए तो दिस इज़ अ पिक्चर ऑफ बोन, हड्डी जिसे बोलते हैं, BONE बोन। दिस इज़ अ पिक्चर ऑफ क्या कहते हैं, रोज, ROSE रोज। एंड दिस इज़ पिक्चर ऑफ टाइम, TIME टाइम। सो ये सारे आपको पिक्चर्स वर्ड्स आ जाएंगे, ठीक है। आपने पिक्चर्स देख के उसको करेक्ट करके लिखना है। ओके किड्स, so this is all about the words by adding. Okay, I hope सबको क्लियर है, आप एक बार देख लो, like this फुल शीट्स देख दो वर्ड बाय एडिंग वाली। ये कर लोगे ना तो क्या कहते हैं 90% आपके सारे वो वॉवल्स हो जाएंगे, सब कुछ बीच में हो जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक दिस इज सफिशिएंट फॉर यू। सो ओके किड्स,
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, लाइक माय वीडियो एंड मैक्सिमम शेयरिंग कर दो मेरी वीडियो की, मैक्सिमम शेयरिंग कर दो, सबको पहुंच जानी चाहिए वीडियो, तभी मेरे चैनल पे ऐड होंगे लोग, तो फिर मैं लाइव करूँगी, फिर लाइव में मज़ा आता है ना, फिर आप कुछ भी पूछ सकते हो। तो मोर एंड मोर सब्सक्राइबर, प्लीज़ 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 सब्सक्राइब माय चैनल। सो थैंक यू ऑल, दिस इज़ फॉर टुडे।